आज मुझे 10 दिन हो गए इस फ्रिज को रिपेयर किए हुए, और इसमें देखना कैसा बड़का बड़का साइज, ये देखो ऐसा कितना आइस जम रहा है। ये देखो मैंने भर के रखा हुआ है। अब इसका हम बनाएंगे गोला। हम खाते नहीं है गोला, इसका बोलते हैं। तो इसका वो थर्मोस्टेट ख़राब हो गया है, तो हम ले आकर के इसको डालेंगे, फिर